हरि ओम। ओम नमो नारायण। जैसा कि आपको ज्ञात है कि ठंड ऋतु जाने वाली है, लेकिन इस समय क्या होता है कि कफ, थोड़ी सी भी ठंड लगे तो कफ बनता है। तो इसके लिए देखिए हमने इसमें, ये आप देख रहे होंगे, ये जो ग्रीन ग्रीन सा ये बासा है, ये नीलगुंडे के पत्ते हैं, और ये जो जड़ जैसे दिख रही होंगी ये गुल बनफशा है। ये जो देखेंगे ये गुल बनफशा है। ये रहा। ये इसमें गुल बनफशा की जड़ है, पूरा हमने पंचांग ले रखा है। तो इसका उपयोग हम करते हैं, जैसे जुखाम हो रहा है किसी को, बच्चा है, बूढ़े हैं, जवान है, सभी के लिए। तो अंदाज से इसमें गुल बनफशा हमें 25% लेना है। अगर 40-40 ग्राम ये दोनों चीज़ लेते हैं तो 20 ग्राम गुल बनफशा लेकर के इसका एक हम क्वाथ काढ़ा बना लेते हैं, मतलब मोटा मोटा कूट के रख लेते हैं। ये तो मैंने ऐसे ही डायरेक्ट डाल दिए साबुत। तो इसको जब भी ज़रूरत हो तो बच्चों के लिए थोड़ा सा आधी मुट्ठी, मतलब 5 से 10 ग्राम के बीच में इसके पत्ते ले लो और एक गिलास पानी में रह के खूब उबालना है। जो उबालना है धीरे धीरे, और जब ये क्वाथ बन जाए तो देना है। और लास्ट में जब उबल जाएगा, जब आप छान लेंगे गिलास में या कप में, तो उसमें शहद मिला दीजिए। शहद उतना मिलाना जिससे इसका स्वाद मीठा हो जाए। और ये सुबह शाम दीजिए, आप देखेंगे 2 दिन के अंदर ही, यानी 4 खुराक में ही खांसी गायब हो जाएगी। ये उसके लिए है कि गले में दर्द होकर के खांसी आ रहा है, और अगर सीने में बहुत कफ जम गया, जकड़न है, सिर दर्द भयंकर हो रहा है, ठंड की वजह से जा नहीं रहा है, कफ जम गया है जिसमें आपने एलोपैथ दवा लेकर के कफ को रोक दिया है, तो उसमें क्या करिए कि निर्गुंडी और दम्बेल डालिएगा। और अगर नॉर्मल खांसी है और सीने में दर्द है और स्टार्ट हो रहा है, नाक बह रही है, तो इसमें कफ को निकालना है हमें, बाहर की निकल जाए पूरी तरीके से जो भी बना है। तो उसमें हम लेंगे निर्गुंडी, और ये अपना निर्गुंडी लेंगे, बासा लेंगे, और गुलबनफशा। तो देखिए निर्गुंडी कोई ज़रूरत भी नहीं है, वो तो मैं इसलिए दे देता हूँ कि ये फेफड़े को ताकत देती है, और एक तरीके से ये भी बहुत, खांसी के लिए भी बहुत उम्दा औषधि है। सिर्फ इसका भी हम यूज कर सकते हैं, पुरानी खांसियों में बहुत अच्छा काम करती है। तो ये छोटा सा उपाय जो कि पता ही है आपको, घर पे करता रहता हूँ। कभी किसी को प्रॉब्लम हो जाती है, मुझे हो जाती है, तो हर कोई देखिए होता है, लेकिन इसके लिए हम बार बार डॉक्टर के पास भागे, सही नहीं है। तो एक चाय की तरह गुल बनफशा ले लीजिए, और बासा हमेशा 200-250 ग्राम इसका एक पैकेट बना के डिब्बे में रखिएगा, तो हमेशा ही फ़ायदे में रहेंगे। और कभी भी कुछ भी खांसी बच्चों को हो तो तुरंत इसका काढ़ा बना के शहद के साथ दे दें। आप देखिए आपको 1 या 2 खुराक में इतना आराम मिलेगा कि कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों ने वीडियो देखा, इसके लिए धन्यवाद। अगर आपको यूजफुल लगता है और आपको फ़ायदेमंद लगता है तो इसको शेयर करते रहिएगा, ताकि हमारे और भाई बहनों को भी इसके बारे में पता चले और इसका उपयोग कर सकें। जय हिंद, जय भारत, जय आयुर्वेद, जय प्राकृतिक।